لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك الملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک تعالی ہم سب پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے. معزز ناظرین، یہ پیغام ٹی وی کی نشریات سے حج کی تربیت کے حوالے سے ایک انتہائی مفید، منفرد اور آپ کے ایک ایک لمحے میں تیاری کے حوالے سے اور مناسک کی ادائیگی کے حوالے سے ایک پروگرام جو چار حصوں پر مشتمل ہوگا. پہلے حصے میں ہم اسلام سے متعلق چند بنیادی تصورات پر بات کریں گے، اور پھر اگلے مرحلے میں اس کی تیاری کا آغاز ہوتا کب ہے، اور پھر گھر سے ایئرپورٹ تک اور ایئرپورٹ سے حرمین پہنچنے تک، اس طرح یہ پھر مناسک کی ادائیگی، واپسی، وہاں پر خریداری، صحت کے معاملات، انتظامی معاملات، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ انشاءاللہ چار اقساط میں ہوں گی. میں اپنی گفتگو کا آغاز جو ہے وہ اسلام کے بارے میں ایک خاص کانسیپٹ جو ہے کہ اسلام کیا ایک دین ہے یا ایک مذہب ہے، اس سے کروں گا. ہم عام طور پہ اسلام کے لیے مذہب کا لفظ استعمال کرتے ہیں، تو میں آپ کو دعوت دوں گا، گزارش کروں گا کہ براہ کرم ذرا قرآن و حدیث میں سارا کا سارا قرآن دیکھ لیجئے، احادیث کی تمام کتب مطالعہ فرمائیے کہ کہیں بھی اسلام کے لیے مذہب کا لفظ استعمال نہیں ہوتا، دین کا ہوتا. اس لیے اس بنیادی تصور کو سمجھنا ازحد ضروری ہے. مذہب اور دین دونوں عربی زبان کے لفظ ہیں. مذہب جو ہے وہ چند عبادات اور عقائد کے مجموعے کو کہتے ہیں، ایک خاص نہج پر، ایک خاص طریقہ کار پر قائم ہو جانا. جبکہ قرآن و حدیث میں جو اسلام کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے اور جب بھی ہوا ہے وہ دین ہوا ہے، ذالک دین القیم، یہی ہے درست دین. تو دین کہتے کیسے؟ اس کے لیے انگریزی میں ایک لفظ استعمال ہوتا ہے، کمپلیٹ کوڈ آف لائف. اس کو اگر ہم اردو میں کہیں تو مکمل ضابطہ حیات. اتنا مکمل، اتنا مکمل کہ کوشش کر کے اس میں سے نہ رکھنا نکالا جا سکتا ہے، کوئی ڈسکرپنسی نہیں نکالی جا سکتی. میں ایک چھوٹی سی مثال عرض کرتا ہوں، جمائی آنا، یوننگ، یہ ایک قدرتی سی بات ہے. انسانی جسم میں کیفیات پیدا ہوتی ہیں اور وہ انسان جمائی لیتا. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ جی اسلام کیا گائیڈ کرتا ہے کہ کیا کیا جائے، تو جواب ملتا ہے منہ پہ ہاتھ رکھا جائے. اب دیکھیے دو ہاتھ ہیں، کون سا ہاتھ رکھا جائے؟ بایاں ہاتھ رکھا جائے. پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ اس کی دو رخیں کون سا رکھا جائے؟ تو بائیں ہاتھ کی الٹی سائڈ رکھی جائے. اس کے بعد پھر سوال رہتا نہیں ہے. یہ جامعیت ہے دین کی. یہ جو معمولات نبوی کا پروگرام انشاءاللہ جب کریں گے تو پھر میں اس کی سائنٹیفک ریزنز بھی بتاؤں گا کہ اللہ کے نبی نے جو ایسے فرمایا تو اس میں حکمت بھی کیا تھی. کوئی ایک عمل آپ کا ایسا نہیں ہے جس میں بے شمار حکمتیں نہ ہوں. تو دین، زندگی کو کیسے گزارنا ہے، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا، کب کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیوں کرنا ہے، یہ تمام تر جو انسانی ضروریات سے متعلق معاملات ہیں ان کا احاطہ کرتا ہے، مذہب نہیں کرتا. دیکھیے قرآن پاک کا مطالعہ فرمائیں، ذرا سٹیٹسٹکس اکٹھی کریں، تو جو کل آیات ہیں ان میں سے 7% جسٹ 7% جو ہیں وہ ایمانیات کے بارے میں، 13% عبادات کے بارے میں، باقی 80% معاملات کے بارے میں. مجھے ایم اے اسلامیات کے دوران میری ایک اسپیشل اسٹڈی تھی، کمپیریٹو اسٹڈی آف ریلیجن، تقابل ادیان ایک لازمی مضمون ہوتا ہے جو آپ کو اس میں کرنا پڑتا.
उसमें मुझे इस्लाम की शान और हकानियत जो है वो अकीदे के अलावा लॉजिकली भी बड़ी वाज़े तौर पे सामने आई। दुनिया के तमाम मज़ाहिब जो हैं वो सोच पर पाबंदी लगाते हैं, इस्लाम वाहिद दीन है जो सोचने का हुक्म ही नहीं देता, बल्कि ना सोचने पर, अकल इस्तेमाल ना करने पर, सूरह अनफाल क्या कहती है, जानवर हैं वो लोग जो अकल इस्तेमाल नहीं करते। तो उस इस्लाम की बुनियादी अरकान की जो तफसील है उसमें पांच अरकान हमें बताए और पढ़ाए जाते हैं। उसका जो रुकन है हज, उस पर हम आगाज़ कर रहे हैं ताकि हुजाज कराम जो हज पे तशरीफ़ ले जा रहे हैं, अल्लाह के मेहमान हैं, बहुत बहुत बड़ा एहसास है कि अल्लाह ने अपना मेहमान बनाया है, तो उस पर हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। ये प्रोग्राम हुजाज कराम के लिए बुनियादी तौर पे है, लेकिन जितना उनके लिए मुफीद है उसी तरह से जो हज पे जाने का इरादा रखते हैं उनके लिए, जो जानना चाहते हैं अल्लाह तबारक ताला उन्हें ले जाए, वो ख्वाहिश रखते हैं, उनके लिए भी ये मुफीद है। हमारा तरीक़ाकार कुछ ये है कि हम कॉन्सेप्ट जिस वैसे नमाज पे बात करते हैं तो पहले लफ्ज़ नमाज को एक्सप्लेन करते हैं और एड्रेस करते हैं। इसी तरह से हज, किसी कसद करना, किसी बड़े और अजीम काम का इरादा करना, तो ये एक सफ़र है जिसका आप इरादा करते हैं जो अल्लाह की खुशनूदी के लिए उसके बताए हुए तरीक़ाकार के मुताबिक हम उस सफ़र का आगाज़ करते हैं और फिर उसको मुकम्मल करके वापस अपने घरों को चले जाते हैं। हमारे पास जो पहला सोर्स ऑफ लॉ है, देखिए मैं कानून का तालिब इल्म भी रहा हूँ, पांच सोर्स ऑफ लॉ कहे जाते हैं जिसमें सबसे पहला कुरान पाक है जो हमारे पास माशाल्लाह अपनी असल हालत में मौजूद है। दुनिया के दीगर किसी भी मज़हब को आप देखें तो उसमें एक सेकंड टेक्स्ट होता है, इसी तरह इस्लाम का जो सेकंड टेक्स्ट है वो अल्लाह के नबी की हदीस है। हदीस इस वक्त चूँकि हमारा मौजू नहीं है, अल्लाह के दीन को समझने के लिए, उस पैगाम को समझने के लिए जो अल्लाह ने अपने रसूल के ज़रिए दिया, रसूल को समझना और उसकी हदीस को समझना, उसका इकरार करना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि हदीस का इनकार करके हम दीन को नहीं उस तरह से समझ पाएंगे जिस तरह से अल्लाह ने हमें समझाना चाहा। कुरान पाक में चार जगहों पर इसका ज़िक्र आता है जिसमें अल्लाह तबारक ताला ने हज के बारे में फरमाया कि ये जो साहिब इस्तताअत हैं उन पर हज फ़र्ज़ किया गया है, उसकी कंडीशंस क्या हैं, फिर सूरह हज पूरी इस सफ़र से मुतालिक है। हदीस के हवाले से देखें तो मैं सिर्फ एक हदीस यहाँ पर कोट करूँगा, बहुत सारी हैं, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इस्तात, ये मफहूम अर्ज़ कर रहा हूँ, जो इस्तात रखने के बावजूद हज ना करे तो वो चाहे नसरानी मरे या यहूदी मरे। आप अगर ग़ौर से देखें तो अल्लाह के वो नबी, अजीम और करीम नबी जो जोड़ने की बात करते हैं और जो इस्तात रखने के बावजूद हज ना करे उससे लातालुकी का इजहार कर रहे हैं, तो अंदाज़ा कीजिए कि इस एक हदीस मुबारका में कितनी बड़ी बात आपने कह दी है। तो इसलिए जो साबे इस्तात लोग हैं जिन्होंने ये इरादा किया है, अल्लाह तबारक ताला उन्हें मुबारक करे। देखिए मैं आपको एक दुनियादारी के हवाले से अर्ज़ करूं, हम किसी के घर उस वक़्त तक नहीं दाखिल हो सकते, अखलाकी और उसूली कानूनी तौर पर धौंस की बात नहीं कर रहा जब तक वो इजाज़त ना दे, तो ये कैसे मुमकिन है कि हम अल्लाह के मेहमान बन जाएं उसकी इजाज़त के बग़ैर। उसने आपको मुंतखब किया, ये उसकी शान करीमी है, आपको मैं फिर मुबारक देता हूँ। अच्छा, ज़रा मुबारक का लफ्ज़ चूँकि इसमें बहुत ज़्यादा आएगा, मुबारक अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है, बड़ा ख़ूबसूरत और इंतहाई बामानी लफ्ज़ है। मुबारक देते और लेते हुए ज़रा इसकी फ़िलासफ़ी को समझिए। मुबारक जो है, जब हम किसी को कहते हैं मुबारक हो, तो ये कहना दो लफ्ज़ हैं, मुबारक हो, असल लफ्ज़ मुबारक है, मुबारक उस कैफियत को, उस हालत को कहते हैं कि जब आप
کسی کے لیے جو خواہش کا اظہار کر رہے ہیں اس میں یہ ہے کہ یہ مضبوط جڑیں پکڑ لے, اور پھر اس کے بعد یہ مسلسل بڑھتی چلی جائے. یعنی جو خوشی آپ کو حاصل ہوئی ہے یا ہونے جا رہی ہے, یہ سب سے پہلے قائم ہو, پھر مضبوطی کے ساتھ اس کی جڑیں دور تک پھیل جائیں, اور پھر یہ مسلسل نشو و نما پاتی رہے. تو یہ ایک بہت بڑی دعا ہے جو ہم ایک دوسرے کے لیے نیک خواہش یا جس کا اظہار کرتے ہیں. یہ آج کے پروگرام کی گفتگو کا پہلا حصہ تھا. اب میں دوسرے کی طرف آتا ہوں, نیت. کیونکہ نیت کے بغیر کوئی کام نہیں ہوتا. آپ دیکھیں, آپ پوری تیاری کر کے ہر طرح کی نماز کے لیے کھڑے ہو جائیں اور نیت نہ کریں تو ہمارے عقائد کے مطابق وہ ادا نہیں ہوتی. اب دیکھیں, یہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے. بڑی مختصر حدیث ہے لیکن اپنی اہمیت, معنویت, افادیت کے اعتبار سے اس کی وسعت اس قدر زیادہ ہے کہ میں کم از کم اس کو بیان نہیں کر سکتا. بخاری شریف کا آغاز اسی سے ہوتا ہے, ایک ہی دفعہ کوٹ ہوئی ہے. آئیے اس کو, اس کے اوپر جو دنیا میں سائنٹیفک سٹڈی کی گئی ہے اس حوالے سے چند باتیں عرض کروں, کیونکہ یہاں سے اگلی جتنی بھی معاملات ہوں گے اس میں نیت ہی ایک بنیادی عمل ہے. صرف حج کے معاملے میں نہیں ہے, باقی اور چیزوں میں بھی ہے. دیکھیے, جدید فزکس جو ہے وہ اس بات کو تسلیم کرتی ہے کہ ورڈس, تھاٹ اور ایکشن, الفاظ, خیال اور اعمال, یہ اپنا ایک وجود رکھتے ہیں. آپ میں سے جنہوں نے تھوڑی سی بھی فزکس پڑھی ہے وہ جانتے ہیں کہ یہ مادہ کی یہ جو حالتیں ہیں, تین حالتیں ہیں, یہ بدل ضرور جاتی ہیں لیکن ان کا وجود ختم نہیں ہوتا ہے. تو نیت کا تعلق خیال سے ہے, سوچ سے ہے, ارادے سے ہے. دیکھیے, میں نے یہ ہاتھ یوں ہلایا, یہ جو لفظ میری زبان سے آپ سن رہے ہیں, یہ میرے دماغ میں پہلے خیال پیدا ہوتا ہے اور اس کے مطابق پھر میرا دماغ جو ہے وہ انسٹرکشن دیتا ہے کہ میں ہاتھ کہاں سے کیسے ہلاؤں, اعصاب کو کہتا ہے. پھر جو میری زبان کے اعصاب ہیں, گلے کے اعصاب ہیں, ان کو وہ ایک حکم سگنل جاری کرتا ہے اور وہ میری زبان سے الفاظ ادا ہوتے ہیں. یہ شرابی لوگوں کی یا نشے کی حالت میں جو لڑکھڑاہٹ آتی ہے نا, وہ یہ ہے کہ دماغ معاوف ہوا ہوا ہوتا ہے تو سگنل صحیح نہیں آتے ہیں. آئیے میں آج آپ کو نیت کے ایک ایسے پہلو سے روشناس کراؤں, اس حدیث مبارکہ کا عملی پہلو ثابت کرنے کے حوالے سے بتاؤں. دیکھیں, میرے طریقہ تدریس میں تین چیزیں ہیں, اور حدیث کو سیکھنے کے علاوہ اب اللہ کی توفیق سے جو میں اس کے بارے میں سکھاتا ہوں, تین درجے ہیں. پہلا ہے انفارمیشن. انفارمیشن کا مطلب معلومات ہے. دوسرا ایکسپلینیشن, یعنی ان معلومات کی وضاحت کرنا. تیسرا ہے ایپلیکیشن, اس وضاحت کے ساتھ اطلاق کرنا, یہ ثابت بھی کرنا کہ کیا واقعی نیت بدلنے سے انسان کا عمل بدل جاتا ہے یا بدل سکتا ہے. آئیے میں اس کو آپ کا ایک عملی مظاہرہ کر کے دکھاتا ہوں. عملی مظاہرہ ابھی دو منٹ میں آپ دیکھیں گے, بلکہ اس سے بھی کم وقت میں, کہ صرف نیت بدلنے سے انسان کا عمل کیسے بدل جاتا ہے. اس ایک حدیث مبارکہ کو اگر سمجھ لیں تو, ویسے تو اللہ کے نبی نے ہمارے لیے بے شمار حدیثیں چھوڑی ہیں, لیکن آج آپ کو حدیث کی عملی اہمیت کا اندازہ اس چھوٹے سے عمل سے ہو جائے گا کہ یہ ہم مسلمانوں کے لیے اللہ کے نبی نے, اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے کتنا بڑا خزانہ ہمیں عطا فرمایا. یہ بات, میں چونکہ نفسیات کا طالب علم ہوں, ایک بڑے ادارے میں ڈائریکٹر ہوں, اور انسانی نفسیات میرا ایک خاص شعبہ ہے. آپ سب جو میری بات اس وقت سن رہے ہیں, میں جو کچھ کہوں گا اس کو صرف آپ نے اس کی نیت کرنی ہے, اور نیت یقین کے ساتھ تعلق رکھتی ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ صرف نیت بدلنے سے آپ کا عمل کیسے بدلے گا. آنکھیں بند کیجیے, گہری سانس لیجیے. جی, آپ سب دیکھنے والے چند لمحوں کے لیے آنکھیں بند کر کے صرف میری آواز سنیے. گہری سانس لیجیے, شاباش,
अपने जिस्म को बिल्कुल ढीला छोड़ दें। अब तसव्वुर करें कि आप लीमू के एक इंतहाई खूबसूरत बाग में खड़े हैं, बारिश से धुल के मंज़र बड़ा खूबसूरत हो गया। आप उस लीमू के बाग में से एक पौधे के पास जाएं, उस लीमू को वहाँ से तोड़ें, उसको अपने हाथ पे रखें, उसके वज़न को महसूस कीजिए, उसकी नरमी को देखिए कि वो कितना नरम है, उसका रंग देखें, उसकी खुशबू को सूंघें। दाएं तरफ तसव्वुर में देखिए कि एक छोटी सी खूबसूरत मेज़ है, उस पे एक प्लेट है, प्लेट में छुरी है, नमक है, उसको अपने हाथ में रखते हुए लीमू को काट के दो हिस्से करें, थोड़ा सा लीमू उस पर लगा नमक लगाएं और उसका एक कतरा ज़ुबान पे टपकाएं, जायके को महसूस कीजिए और आंखें खोल दीजिए। आपसे बात करते हुए आप तो सोच रहे थे और मैं तो देख रहा था, तो मेरे अपने मुंह में भी पानी आ गया। ये कहाँ से आया? लीमू तो हकीकत में नहीं है, ये है नीयत और इरादे की कुव्वत, इसको सीख लीजिए। इसके ऊपर पूरा इंशाल्लाह एक प्रोग्राम करेंगे जिससे आप इसको अपनी ज़िंदगी में इनकलाब कैसे ला सकते हैं। तो आपने हज की नीयत कर ली है, ये दिल से करने वाले इरादे का नाम है ना। फिर उसके बाद चीज़ें, क्योंकि इंसान सोचता पहले है करता बाद में है, तो बुनियाद जो है कामयाबी की वो ख्याल होता है। एक आदमी इस कामयाबी का ख्याल ही नहीं रखता तो फिर वो कामयाब नहीं होता। अब इसकी तैयारी के जो मुख्तलिफ मराहिल हैं, अब हम उस पर बात करते हैं। आपने नियत की, आपने एप्लीकेशन दी, आपका नाम निकल आया और अब आप उसकी तैयारी में लगे हुए हैं। सबसे पहला और अहम तरीन काम जो है कीजिए वो ये है कि जो हिदायत आपको हकूमत ने दी हैं, देखें एक दो हकूमतें मुराद हैं, एक हकूमत सऊदी अरब है और दूसरी हकूमत पाकिस्तान है। इनकी बुनियादी हिदायत बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं उन पर अमल करना, क्योंकि अगर आप नहीं करेंगे आपको तो जो तकलीफ़ और नुकसान होगा वो अपनी जगह पर है, लेकिन उसके साथ आपकी वजह से बेशुमार लोगों को और तकलीफ़ होगी, सिस्टम में ख़राबी आएगी। तो जायज़ नहीं है कि आप किसी दूसरे भाई के लिए तकलीफ़ का बायस बने, वो भी इतने खैर के सफ़र में। तो वो जो हिदायत हैं उसके मुताबिक जो कुछ लिखा है उसको कीजिए। जो आपने कपड़े लेके जाने हैं, मेरा अंदाज़ बहुत मुख्तलिफ है, मैं अपने तजुर्बे की बुनियाद पर बातें भी करूँगा और अपने इल्म की बुनियाद पर भी। कम से कम कपड़े लेके जाएं, वॉश एंड वियर दो भी ले जाएं। देखें हम नबी से मोहब्बत का इजहार बहुत से मामलों में करते हैं। उम्मुल मोमिनीन सईद आयशा से पूछा गया कि आपके लिबास का, आपने फरमाया दो जोड़े, एक रात को सोने के लिए, एक आम अपने मामलात के लिए। तो आप तीन ले जाएं, चार ले जाएं, वॉश एंड वियर किस्म के कपड़े लेके जाएं, वहाँ माया लगे, कोई सूटिंग्स की ज़रूरत नहीं है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ कि वहाँ पर आप देखें जाके धुलवाएंगे, जाने का ख़र्चा, आने वक्त का ख़र्चा, फिर पैसों का ख़र्चा, फिर इस्त्री का, वॉश एंड वियर होंगे, आप उनको धो के सरहाने रखें, सुबह वो आपके इस्त्री शुदा तैयार होंगे। कम से कम कपड़े लेके जाएं। इसी तरह जूते, ये जो हम बूट लेकर जाते हैं इसकी वहाँ आपको कहीं भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप नरम बूट जूते जो हैं, जॉगर, जॉगर भी नहीं, वो छोटे किस्म के जो होते हैं वो ले जाएं, ताकि आपको चलने फिरने में वहाँ आसानी रहे। फिर उसके बाद जो ज़रूरत की चीज़ें हैं लिस्ट के, अपनी एक चेक लिस्ट सबसे पहले बनाएं। ये मैं दोबारा भी दोहराऊंगा, अभी भी कह रहा हूँ कि आप अपनी चेक लिस्ट बनाएं, एक फहरिस्त तैयार करें कि मुझे क्या क्या चीज़ें ले जानी, और उसके मुताबिक चीज़ें रखते चले जाएँ। और जिस दिन आपकी फ़्लाइट है उस दिन सुबह उसके मुताबिक, चेक लिस्ट के मुताबिक चीज़ों को ज़रूर देखें कि क्या मैंने रख ली हैं। जो लोग दूर या नज़दीक का चश्मा इस्तेमाल करते हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि कम से कम तीन चश्मे लेके जाएं, और वो जो चश्मे हैं वो सादा और सस्ते फ्रेम में बनवाएं, 150-200 में मिल जाता है। उसकी एक वजह है कि वो अगर गुम हो जाता है, टूट जाता है, तो दूसरा आप इस्तेमाल कर सकें, वापस आएंगे तो फिर चार छः आपके पास हो जाएंगे, इसलिए वो उतने लेके जाइए। फिर
हमारे पास जाते हुए सामान बहुत कम होता है, तो वहाँ से हम तबरकात जो खरीदते हैं या लाते हैं, दयानतदारी से देखिए कि लाने वाली दो चीज़ें होती हैं जो आपको कहीं और से नहीं मिलती हैं, एक आबे जमजम है और दूसरा खजूरें हैं जो वहाँ का तबरक है, या कुछ और अशिया जिसमें कोई इतर खुशबुयात और दूसरी चीज़ें आ जाती हैं। ये जो जायनमाज, टोपियाँ, तस्बियाँ हम लाते हैं, ये मैं एक पाकिस्तानी के तौर पे बात अगली जो करने लगा हूँ, देखिए उसमें सऊदी हुकूमत को भी कोई फ़ायदा नहीं। आपके मुल्क में ज़र मुबादला के क्या मसाइल हैं आपको बहुत अच्छी तरह से पता है। वहाँ पर आने वाला कोरियन ज़्यादातर चाइना का माल आता है, इंडिया का आता है या दूसरे ममालिक से आता है, और वो आप ले आते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि नहीं, ये वहाँ से, चूँकि एक नस्बत की बात जो है ना जी, वहाँ से लेके आए हैं, तो उस फिज़ा में ले जाने के लिए आप यहाँ से जायनमाज़ भी ले जाएं, टोपियाँ भी ले जाएं, तस्बियाँ भी ले जाएं, जितनी आके आपने वापस देनी है। मैंने एक छोटा सा चीज़ क्या की थी, वो आपकी मर्ज़ी है, कि मैं हर नमाज में एक नया जायनमाज़ साथ ले जाता था, और वो लोग जो इस चीज़ को ज़्यादा अहम समझते हैं, तो मैं उन्हें कहता था भाई मैंने ये बिछा के नमाज़ वहाँ पे इस पर पढ़ी थी। उससे आपका ज़र मुबादला भी बचेगा और आप अपनी क्वालिटी की बेहतर चीज़ भी ले जा सकेंगे। एनकों की बात मैंने अर्ज़ कर दी। इस तरह से जो अद्वियात हैं उसके बारे में एक बड़ी ख़ास बात सुन लीजिए, मेरा चूंकि मेडिकल के शोबे से थोड़ा सा ताल्लुक़ भी है, वहाँ से पता कर लें कि कौन सी ऐसी दवा आपकी ऐसी है जो नहीं मिलती या मुश्किल से मिलती है, वो तो यहाँ से ले जाएं। बाकी जो दवाइयाँ हैं वो वहाँ से लें, थोड़ी सी महंगी ज़रूर होंगी, लेकिन देखें जो अद्वियात हैं ना, पैनाडॉल यहाँ में भी बनती है, अमेरिका में भी बनती है, एक फ़र्क होता है उसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो मौसम माहौल के एतबार से भी उसका एक ख़ास हिस्सा होता है। वो दवा जो एक मुल्क में तैयार हुई है बिल्कुल सेम उसी तरह से वहाँ दूसरी जगह असर करेगी, तो वो फिर ये जो फार्मास्यूटिकल कंपनीज होती हैं वो अपनी फार्मूलेशन में थोड़ी बहुत तब्दीली ज़रूरत के मुताबिक करती हैं, वो मयार में कमी नहीं होती है, वो वहाँ की ज़रूरत के तहत होता, लेकिन नुस्खा आप यहाँ से अपना ज़रूर लेके जाएं। फिर इसके बाद आपने जो चप्पल ख़रीदनी है खुले, जिसमें आपने ना एहराम की हालत में, चूँकि हमें एक ख़ास किस्म के जूते का हुक्म है, उसमें हमारे जहनों में जो तसव्वुर है वो सिर्फ कैंची चप्पल है, वो जो हवाई चप्पल हम जिसको कहते हैं, तो आप मज़ीद इस बात की तस्दीक के लिए उलमाए कराम से मज़ीद पूछ सकते हैं कि बीच वाली हड्डी का नंगा होना वो ज़रूरत है, कैंची चप्पल कैसी है वो ज़रूरत नहीं है। तो आपने जो चप्पल ले जानी है वो 3 जोड़े लेके जाएं, और वो भी यहाँ से लेके जाएं क्योंकि वहाँ गुम हो जाती हैं। वो जो 3 लेके जाएं उसी तरह की एक चौथी ले लें, उसके साथ पैदल चलने की आदत डालें। मैंने कहा था ना मैं कुछ बातें आपको तजुर्बात की बुनियाद पर बताऊंगा, तो देखिए हुआ क्या कि मुझे पैदल चलने की थोड़ी बहुत आदत तो थी लेकिन खुली चप्पल के साथ नहीं थी। अब जब आप नई चप्पल इस्तेमाल करते हैं ना, तो जिनके पाँव बंद जूते जो लोग ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, उनका पाँव जब उस चप्पल में लगता है तो एक रगड़ पैदा करता है, चलने में जब आप ज़्यादा चलते हैं उस रगड़ से फिर पाँव छिलता है, और मेरी हालत ये थी कि मेरे पाँव जब छिल के ज़ख्मी हो गए, अब मैं जूता पहनता था तो अजीब तकलीफ़ और तरह से होती थी, नंगे पाँव चलता था तो और तरह से होती थी। तो इसलिए उस जूते में जो आपने लेके जाना है उसके साथ का एक लेके उसमें चलने की आदत डालें, और करते करते उसको 10 किलोमीटर तक ले जाएं। इंतहाई ज़रूरी तरीन अब तक की तैयारियों में से जो बात मैंने अमली तौर पर आपसे अर्ज़ की है, कपड़े जूते तो आपने लिए और रख लिए, लेकिन आपका जो जिस्म है इसकी तैयारी में नियत के बाद पैदल चलने की आदत का आगाज़ है, उसको फौरी तौर पर करें, और पहले आहिस्ता चलें फिर उसको तेज़ तेज़ चलते जाएँ, क्योंकि वहाँ आप जितने मर्जी अमीर हैं आप जाएंगे तो आपको एक दुनिया ही अलग नज़र आएगी, छोटे बड़े अमीर गरीब का फ़र्क आसानी से नहीं पता चलेगा वहाँ, क्योंकि सब एक जैसे हुलिये में होते हैं।
आपके लिए वहाँ हर जगह एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट आपको मिल जाएगी? नो, पैदल वाज का बहुत से काम आप आसानी से कर लेंगे, जल्दी कर लेंगे। तो पैदल चलने की आदत डालिए और उसको फिर आहिस्ता आहिस्ता बढ़ाते चले जाए। एहराम, इसमें एक बड़ा कन्फ्यूजन सा पाया जाता है। मर्द की दो चादरें हैं, औरत का लिबास ही उसका एहराम होता है। उसमें कोई बहुत ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट में न जाइए। दो चीज़ें ज़रूर कर लें मर्द हजरात के हवाले से। एक तो ये है कि वो चादर अगर कद छोटा है तो उसको बीच में से काट के जोड़ डालने, वो शरई तौर पे किसी भी मसलक में प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इंसानी साख्त पे सिला हुआ कपड़ा मना है, दूसरा नहीं। दूसरी बड़ी अहम बात आपसे गुजारिश करूं, ये शायद आपको कहीं भी सुनने को नहीं मिलेगी, टेक्सटाइल इंडस्ट्री में से आप में से जिसका ताल्लुक़ है वो जो जानते हैं कि उसमें एक मादा इस्तेमाल होता है जिसे लार्ड कहते हैं, LARD, लार्ड। ये सूअर की चर्बी है। तो मेरी दरख्वास्त होगी कि जो एहराम आपने लेके जाना है उसको धो लें ताकि वो पाक हालत में वहाँ पर जाए। और ख़वातीन जो हैं वो बराह करम मेकअप का सामान ना लेके जाएं, क्योंकि बदकिस्मती से कुछ अर्से से ये साथ जाना शुरू हो गया। और जो चूड़ियाँ हैं, मैं तो कहूँगा कोई जेवर ना लेके जाएं, लेकिन कांच की चूड़ियाँ तो बिल्कुल ना लेके जाएं, क्योंकि वहाँ जब आप नंगे पांव चलते हैं तो ज़ख्मी होती है। और आखिरी बात जो है आज तैयारी के हवाले से, जो मैंने एक तो आपको जूते के साथ चलना की अर्ज़ की है ना, दूसरा ये है कि किसी बड़ी मस्जिद में, किसी बड़े लॉन में नंगे फर्श पर भी नंगे पांव चलने की ज़रा आदत डालें, ताकि आपके पांव आदी हों, क्योंकि जब आप तवाफ़ करेंगे सही करेंगे तो वो फ़र्श के ऊपर होगी। आपका पांव अगर आदी होगा तो फिर आपको थकन नहीं होगी। ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। तो ये हमारा आज गुफ्तगू का पहला हिस्सा जो तैयारी से मुतालिक था वो इख्तिताम पज़ीर होता है। अब हम अगले हिस्से में सफ़र से मुतालिक गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। لك الملك لا شريك لك ربيك الله